हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुमार रिपेयरिंग हाउस। कुमार रिपेयरिंग हाउस में आप सभी का तहे दिल से हम स्वागत करते हैं। और आज हमारे पास एक फ्री रिसीवर आया है जिसका प्रॉब्लम है दोस्तों आउटपुट ऑडियो की, जो कि हमें ऑडियो की आवाज़ जो है दोस्तों टीवी पर सुनाई नहीं देता है। इस फॉल्ट को हम आज सॉर्ट आउट करके दिखाएंगे और इसके लिए दोस्तों आपकी जो है दोस्तों बिना पैसे और बिना खर्चे के इस प्रॉब्लम को हम सॉर्ट आउट करके दिखाएंगे, जो कि दोस्तों केवल एक जम्फर वायर की सहायता लेनी है और उसकी सहायता से आप बचा सकते हैं 150-200 रुपये। तो दोस्तों आज लाइव दिखाएंगे। इसके पहले दोस्तों रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों तो चैनल को जरूर कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और आने वाले ऐसे ही नए नए वीडियो का आनंद आप रोज़ ले पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इस रिसीवर पर हम लाइन देंगे और टीवी पर आप सभी को हम एक बार चेक करके दिखाएंगे। उसके बाद फिर से दोबारा हम इसे रिपेयर करेंगे और फिर से हम इसे लाइन दे करके चेक करके फिर से दिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं इस रिसीवर पर लाइन आ चुकी है और ये अच्छा खासा रिसीवर है दोस्तों, ये ख़राब नहीं है। तो आप टीवी पर फॉलो करेंगे, टीवी पर जो है पिक्चर आ चुकी है, लेकिन इस पर जो है साउंड की प्रॉब्लम है, साउंड हमें सुनाई नहीं देता है, आप देख सकते हैं। और जैसे ही इस कॉर्ड को हम हाथों से छुएंगे दोस्तों तो इस तरह से टीवी पर हमें आवाज़ सुनाई देता है। तो जैसे ही हम हाथों से इसे टच करते हैं तो इसे इस तरह से आवाज़ सुनाई देती है, घरघराहट सी। तो इस तरह से जो है टीवी पर वॉल्यूम फुल है दोस्तों, फिर भी इस रिसीवर से आउट नहीं हो रही है। तो इस प्रॉब्लम को हम सॉर्ट आउट करके आज दिखाएंगे। तो वीडियो पर शुरू से अंत तक बने रहें, और अगर हमारी वीडियो आप सभी को पसंद आए तो हमारे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो ये है ऑडियो आईसी और इसका 4 सिरा लेफ्ट में रहता है और 4 राइट में रहता है। तो लेफ्ट में जो सबसे पहली नंबर है दोस्तों इस साइड, और दूसरी ये जो है LR दोनों पॉइंट पर आउटपुट आवाज़ की है। और इसे हम एक सिरा पे हमें जाके एक वायर जम्फर करना है, जो कि इस जगह कंडेंसर के एक नज़दीकी में एक रेजिस्टेंस है, उसी के साथ हमें जो है शॉर्ट करना है। तो आप जूम करके आप देख सकते हैं, हम जूम कर चुके हैं कैमरे को। तो इस कंडेंसर के जस्ट बगल में एक रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस से होकर के हमें एक वायर को सोल्ड करके इस पिन पर हमें सोल्ड करना है। तो चलिए हम फटाफट इस वायर को सोल्ड करके एक बार हम चेक करके आप सभी को हम दिखाते हैं। इस फॉल्ट को जो है हमें 30 से 40% हमें इस फॉल्ट को देखने को मिलता है हर रिसीवर पर। तो इस तरह से आप इसे सॉर्ट आउट करेंगे तो कस्टमर से आप आसानी से 100 रुपये 150 रुपये ले सकते हैं। तो चलिए हम इसे सॉर्ट आउट करते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों हमें इसकी आईसी की जगह हम सोल्ड करेंगे ये जम्फर वायर दोस्तों। तो इस जम्फर वायर का एक सिरा पर हम जो है दोस्तों ऑडियो आईसी की पहली वाली जो लेंथ है दोस्तों उसी के साथ हम सोल्ड करेंगे, और दूसरी वाली जो है दोस्तों कंडेंसर के बीचों बीच जो रेजिस्टेंस है उसी के साथ हम सोल्ड करेंगे, जो कि हम इस तरह से सोल्ड कर चुके हैं। आपका कीमती समय बर्बाद ना हो इसकी वजह से हम सोल्ड कर चुके हैं अच्छी तरह से, आप देख सकते हैं। और आप ऐसे ही सोल्ड कर लेंगे अच्छी तरह से, और उसके बाद जो है दोस्तों हम टीवी पर लाइन दे करके आप सभी को हम दिखाएंगे। हम टीवी को हम लाइन दे चुके हैं और रिसीवर पर लाइन आ चुका है दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों इस टीवी पर जो है दोस्तों अच्छा खासा साउंड अब आ चुका है दोस्तों। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन अगर आप सभी को अच्छा लगा हो तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल पर सेट कर लीजिएगा। तो ऐसे ही नए टॉपिक लेकर फिर से उपस्थित, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।